मौसी मैं भी खाऊंगी लड्डू। ठीक है। नहीं, मेरी मम्मी बना रही है लड्डू तो मैं ही खाऊंगी, आप नहीं खाओगी, हटो यहाँ से। मौसी देखो कैसे कह रही है, मुझे नहीं खाने दे रही लड्डू। नहीं वेदिका, ऐसे नहीं करते ना, वो आपके घर आई है, वो भी खाएगी लड्डू। ठीक है, मैं आपका भी बना के देती हूँ। बन गया लड्डू, ये हमारा खाएगी। थैंक यू मौसी। ये वेदिका के लिए। बहुत टेस्टी है।